हैदराबाद मुंबई के बीच में कौन चल रहा है? बुलेट ट्रेन। लेकिन उससे ज्यादा स्पीड में बिहार में जातीय जनगणना चल रहा है। क्या चल रहा है? जातीय जनगणना। हमको बुलेट ट्रेन नहीं चाहिए, हमको पीएमसीएच में इलाज नहीं चाहिए, हमको आईजीआईएमएस में नहीं चाहिए, हमको जातीय जनगणना चाहिए। क्यों भाई? भाई प्रयास किया जाए सभी बिहार के लोग, विनती है, क्योंकि हमारा बिहार बर्बाद होगा ना तो किसी नेता का नहीं होगा। वो सब अपने लिए फ्लैट खरीद के दिल्ली मुंबई में रख लिया है, बर्बाद हम लोग होंगे।